भुवनेश्वर वायुरे विष अणनिश्वासी हो पड़ाणी भुवनेश्वर प्रदूषण को टपिगलाणी पाल्टिगलाणी प्रदूषणर राजधानी स्थिति सांघातिक रही भुवनेश्वर लगातार भाव में वायुर मान बिगुड़ुवा देखा मिलूँ। एयर क्वालिटी इंडेक्स बा वायुर मान सूचकांक आज भुवनेश्वर रही 238 AQI रही 238 काली तुलन में 1.1% बढ़ी वायुर प्रदूषण सीवियर बा भीषण रही यार स्थिति AQI प्रदूषण वर्ग में भुवनेश्वर वायुर मान 200 उपर रहिले सीवियर कैटेगरी अंतर्भुक्त बोली कहुच्छे। ये परिमाण शरीर पर अत्यंत अस्वास्थ्यकर। वर्तमान समय जदि भुवनेश्वर कथा कहबा ताहले स्थिति केते मात्रा रे बिगड़ी सारी लोक मैंने निश्वास प्रश्वास नबारे कष्ट अनुभव करुँचे। ये बाबद परिवेश विज्ञानी कौन रखिंट मत प्रथम आसतु शुणिदबा। आमर एक्चुअली ओडिशा रे आमे 18टा जगह एक्चुअली मॉनिटर करूछु। सो गोटे गोटे से जगह अधिका भी अच्छी तो आमे ओडिशा रे मोस्टली आमर मोस्ट ऑफ द टाइम पर्टिकुलरली वही विंटर रे एयर क्वालिटीटा मॉडरेटली पोल्यूटेड कैटेगरी रे रहउची एंड भुवनेश्वर भी सेमती मॉडरेटली पोल्यूटेड कैटेगरी रे रहउची। हमर जंती AQI अच्छी 0 to 50 रहिले इट इज गुड 50 to 100 हेले सैटिस्फैक्टरी 100 to 200 हेले 200 प्लस हेले मॉडरेटली पोल्यूटेड। सो आमे एक्चुअली जिते बड़े 300 रु बढ़िले जदि प्रोलॉन्ग पीरियड पर बढ़ीगला धरत तो लगातार 7 दिन 8 दिन जब बढ़ला देन एटा गोटे चिंताजनक विषय। आउ 400 रु अधिका AQI हेले दैट्स एन इमरजेंसी सिचुएशन किसी माने हमको अधिका जमती कि दिल्ली रे जो बड़े सिचुएशन है सेटा 400 रु अधिका हेले AQI से विभिन्न कार्यक्रम चोरी चुपके अचार खाने का मजा। प्राइम अचार पुरानी यादों को अपना बना दे। भुवनेश्वर वायुरे विष अणनिश्वास हो पड़ी भुवनेश्वर प्रदूषण में दिल्ली को टपी सारा भुवनेश्वर एवं राजधानी केमिति स्थिति सांघातिक रही AQI 238 छुई सारी काली तुलन में 1.1% वायुर प्रदूषण मान बढ़ी सारी। यह सब सीवियर बा भीषण AQI प्रदूषण वर्ग में भुवनेश्वर रही सारी लगातार भाव में एभली स्थिति देखा मिलूँ। दीपावली परठारु बढ़ुची एयर क्वालिटी इंडेक्स बा वायुर मान सूचकांक आज भुवनेश्वर AQI जहाँकि 238 रही अत्यंत खराब स्तर रही काली तुलन में 1.1% वायु प्रदूषण मात्रा बढ़ी आसी सूचना। सीवियर बा भीषण AQI प्रदूषण वर्ग में भुवनेश्वर आसी सारी वायुर मान 200 उपर रहिले सीवियर कैटेगरी अंतर्भुक्त होता है। ये परिमाण शरीर पर अत्यंत अस्वास्थ्यकर बोली कहुच्छे एवं भुवनेश्वर कटक वायुरे विष रही केवल जे भुवनेश्वर कथा कहबा से कथा नुहे तालचेर में स्थिति अत्यंत सांघातिक रही। दीपावली परठारु वायुर मान लगातार भाव में बिगुड़ी भुवनेश्वर कटक वायुरे विष रही प्रश्वास रे विष को भीतर को नौछि मनीष कुहुड़ी कारण स्थिति आहुरी सांघातिक रही। एबेठू एमिति ताले आगो को अवस्था केते जे सांघातिक हब से कथा मध्य अनुमान करा जाई पारुछि। क्रमागत भाव में वायुर मान बिगुड़ुछि क्रमागत भाव में लोक माने हंतसंत होउछंती आक्तामाक्ता होउछंती रोगी एवं शिशु जो माने गर्भवती महिला माने रहउछंती से मान मध्य एभली वायु भितरे चलिबा मानक पई कष्टकर होई पडुछि। लगातार भाव में प्रदूषण मात्रा बढ़िबार लागिछि एवं दीपावली ठारू ये स्थिति एभली भाव में बिगड़िबार लागिछि। डॉक्टर आशुतोष आचार्य परिवेशविद आम सहित स्टूडियो रे जोड़ी होइछंती। डॉक्टर आचार्य आपनको स्वागत करुछि कनेक्ट न्यूज को। आपनठु जानिबा पई चाहबो आपण देखंतु लगातार भाव में दीपावली परठारु वायुर मान बिगुड़ुछि एवं स्थिति केते मात्रा रे सांघातिक रहउछि जो रिपोर्ट सामना को आसुछि ताकू जदि नजर करिबा ताले AQI भुवनेश्वर 238 रही काली ठारू आज 1.1% वायुर AQI बढ़ी सारी। एभली स्थिति चिंताजनक स्थिति एवं हठात एभली स्थिति बिगुड़ी कहीं ये प्रदूषण मात्रा वृद्धि पाइबा पछर कारण कौन आप देखुंत? नमस्कार। यह गोटे बहुत गुरुत्वपूर्ण विषय मो मीडिया बंधु मान को धन्यवाद देवी जे आम आज दिन में एयर क्वालिटी उपर आलोचना करुचे जोटा गोटे शुभ संकेत कि आम गोटे किछि माने अचीव करिबा जदि एई दिगरे ताहले एटा गोटे समस्तक पई पूरा भुवनेश्वरवासी आ ओडिशावासी मानक पई निहाती मंगलमय हबो।
जो आसला एयर क्वालिटी कहीं खराब होची आपण जो कहले जमती बा सार कहले कि आम दीपावली परठारू बारंबार देखी आसे कि एयर क्वालिटी खराब हो चलची 200 नुह इवन भुवनेश्वर रे 300 350 इवन दीपावली परे परे 400 AQI पर्यंत आम देखीचु आउ जमती आम कहूँ कि दिल्ली दूर नहीं सेटा बर्तमान में भुवनेश्वर रे जो माने भुवनेश्वर बासिंदा 10-15 वर्ष धरिक अच्छी से माने संध्या समय अनुभव करुवे कि भुवनेश्वर केमती गोटे हेजी आउ डस्टी पूरा सहर रे परिणत हो गलानी दुईटा कारण गोटे हूँ भुवनेश्वर पॉल्यूशन बढ़ी चली कारण भुवनेश्वर गोटे एमती सहर समस्ते चाहते भुवनेश्वर आसिक रही एटी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज बढ़ी चली रेगुलेटेड कि अनरेगुलेटेड सेटा तो परवर्ती मुहूर्त कथा कि सेमाने केते रेगुलेशन फॉलो करुछंती जति कंस्ट्रक्शन रो किंतु कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज बढ़ी चली वेहिकुलर पॉल्यूशन जोटा बिगेस्ट अनदर बिगेस्ट कंट्रीब्यूटर डस्ट परे परे सेटा भी बढ़ी चलची आमर आप देखिए जोटा प्रत्येक दिन आप देखुं जयदेव विहार रू जो कटक रास्तार लक्ष लक्ष गाड़ी जाऊँगी ट्रैफिक कंजेशन बढ़ुची तेणु से माने बहुत गुड़ाए कंट्रीब्यूशन करुँच सिटी एयर क्वालिटी पाई द्वितीय कथा हूँ जोटा बड़ कथा कि एबे जमती ठंडा बढ़ी टिके समस्ते अनुभव करचंती कि एई वर्ष टिके गत अलगा वर्ष अपेक्षा शीत टिके भल भुवनेश्वरवासी अनुभव करुँच तो जितेबाला ठंडा बढ़े वायु प्रदूषणटा आहरी टिके बेसी विजिबल हुए कारण आपणकर आटमोस्फेरिक प्रोसेसेस गुड़ाक जमती गोटे हाई प्रेशर जोन क्रिएट हुए तो आप जहाँ भी पल्यूट करती सेटा गोटे कन्फाइंड रिजन भितर रहे आउ सेठी डिस्पर्सन हो पारे कुआडे सेठू गति करि पारेनी तेणु सेटा भी जो आमर वेदर पैटर्न भी किछि मात्रा रे भुवनेश्वर वायु प्रदूषण बिगाड़िबा पई सहायता करूछि। ओके हम सहित देवी प्रियदर्शिनी मध्ये जोड़ी होचंती परिवेशविद आपन को स्वागत करूछि मैडम आपन तो जानिबा पई चाहबो वर्तमान समय जदि हमें कहबा एक अलोडा रेकर्ड सृष्टि करूछि भुवनेश्वर एवं दिल्ली सहित एक प्रकार प्रतिद्वंदिता आरंभ हो सालानी प्रदूषण मामला रे तेबे ये प्रदूषण जनित चिंताजनक रिपोर्ट प्रत्येक दिन सामना को आसुछि AQI अत्यंत खराब स्तर को चली आसीछि यार भितर निर्माण कार्य चली गाड़ी मोटर जेमती जीवा आसवा करिया कथा सेमती जाउछि कोनोसी नियम नाही कोनोसी प्रकार नियम कानून लागू करा नै ऑड इवन फार्मूला देखिबा को मिलु नै निर्माण कार्य रे जहां सब नियमावली लागू करबा कथा ग्रीन कपड़ा टाणी करबा कथा कोनोसी प्रकार नियम को माना जाउ नै एहा द्वारा स्थिति केते बिगड़िबो एवं एहार इंपैक्ट राजधानीवासी केते मात्रा रे हंतसंत हेबे। समस्त को नमस्कार मते खुशी लगुच आम ऊपर चर्चा करुचे किंतु दुखर विषय है जे मनीष हिसाब रे हमर जहाँ दायित्व परिवेश पे कि तापर आम कहीं ताकू हृदयंगम करूने बा अनुभव कले मध्य ताकू कार्य रे परिणत करू नाहे। प्रथम कथा जे मो को स्पीकर अच्छी से कही सारे ऑलरेडी जे विंटर सीजन रे एटा देखा को बेसी मिले शीत दिन रे गरम दिन रे कौन हुए एयर इज मोटाइल बेसी माने जले बाष्पटा इजिली ऊपर को पड़े जाए एटमोस्फियर ताको बांधी के रखी पारेनी किंतु विंटर रे जेहेतु से स्मॉगटा गोटे एंती क्लाउड भलिया ताको चापी के रखे तेणु गैसियस एक्सचेंजटा हे पारेनी जोथि पे कि द फॉग वी सी इज वेरी डेंस व्हाट कैन बी डन मु या ऊपर बेसी स्ट्रेस देबा को चाहिबे हमें कोन करि परिबा अपन माने ऑलरेडी रिपोर्ट रे परिवेश करि सारचंती अपन को चैनल थ्रू रे जे वी हैव ऑलरेडी स्टार्टेड फेसिंग रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स तार जदि आप एवेन्यू प्लांटेशन रो गोटे डिजाइन को देखिए गोटे सिटी रे सेटा बहुत मात्रा रे इम्पैक्ट करे जदि आम प्रॉपर ट्रीज यूज करते एवेन्यू प्लांटेशन पे का किछि मात्रा रे एटलीस्ट से पोल्यूशन को एब्जॉर्ब करबा पे कि जति की वेहिकुलर एग्जॉस्ट अच्छी ताकू एब्जॉर्ब करबा पे कि से हेल्प करंता किंतु जेमती आपण कहले खुलम खुला चली कंस्ट्रक्शन कंक्रीट वर्क सीमेंट काम रास्ता काम तार कोनोसी पॉलिसी आमर सिटी रे नाही। इफ यू लुक एट स्टेट्स कंट्रीज लाइक सिंगापुर सम सिटीज इन चाइना जदियो चाइना रो किछि सिटीज आम संगे रे सिमिलर बियॉन्ड 200 AQI रे अछंती बट मेजर सिटीज इफ यू सी इन हांगकांग आल्सो तांकर रोड ट्रांसपोर्ट सिस्टम द पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम इज सो रोबस्ट एते स्ट्रांग लोक निज गाड़ी बाहर करबा पे इच्छा ही करंतिनी। कॉन्ट्रेरिली जदि आपण दिल्ली को देखिबे कोलकाता को देखिबे बा आज भुवनेश्वर को भी देखिबे वी आर मोर कंसर्न आम बेसी इच्छा करुचे केमिति बेसी गाड़ी किनिबा आम रोड्स को चौड़ा करिबा दिस थिंकिंग हैज टू बी रिवर्स्ड नहले कोनोसी सॉल्यूशन जो प्रकार रे हमर पॉपुलेशन बढ़ुची से दिगरे कोनोसी सॉल्यूशन को हमें पहुंचीबा इट इज वेरी डिफिकल्ट नियात भाबरे जेंति हमर पॉपुलेशन बढ़िबा लागिछि एवं अनेपटे पॉल्यूशन मध्ये बढ़ुछि एथि पय हम गोटे लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन आवश्यकता रहउछि। डॉक्टर आचार्य मते आपण उत्तर रखंतु कि सरकार तत्कालीन कोन पदक्षेप लेबार आवश्यकता रहउछि हमें दिल्ली रे देखुछे गाइडलाइन जारी करा जाउछि ओडिसा रे समिति किछि गाइडलाइन आनिबार आवश्यकता रहउछि कारण AQI
चिंताजनक स्तर को चली आसी गोटे लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन आवश्यकता रोचे निश्चित भाव में सो जोटा फंडामेंटल प्रोब्लेम आमर होची कि आम पाखे मेजरमेंट जो फैसिलिटीज रो अभाव रोची जेमति कि आमर ओएसपीसीबी रो सार कहउतले निहार सार कि आमर ओडिसा रे मात्र 18-20 स्टेशंस अछि भुवनेश्वर रे 5-6 स्टेशन अछि आपन को माइक्रो लेवल रे भाबिया को पड़िबो एयर क्वालिटी फॉर एग्जांपल जदि आपन देखिबे कि पटियार एयर क्वालिटी इज डिफरेंट दैन आपन रसुलगढ़ एयर क्वालिटी आपन गोटे एवरेज आउट करि परिबेन ताको कि सिटी रे एयर क्वालिटी 200 मे बी आपन सिटी रो एयर क्वालिटी आपन इवन 50 तल को एक्यूआई पाइबे बट फ्यू हॉटस्पॉट्स जोठी अछि जो गुडा को सदाबेले थ्रेशोल्ड क्रॉस करूची आ सेही पॉपुलेशन टा एट रिस्क अछि सर डॉक्टर सर जमती आसिले हमरो तो तेणु आपन को माइक्रो लेवल रे मॉनिटरिंग करिया को पड़िबो सेही एग्जांपल मु गोटे दोछि कि मो ऑर्गेनाइजेशन ओराश्योर भुवनेश्वर रे हमें 21 मॉनिटरिंग डिवाइसेस रखिछु जोटा आपन पूरा गोटे सिट जो आपन देखुले डैशबोर्ड जो नंबर एक्चुअली सेटा ओराश्योर मेजरमेंट करूची सिटी वाइड एयर क्वालिटी तो आपन गोटे पूरा हॉटस्पॉट मैपिंग पाइबे कि सिटी रो को जगह रे कोन घटुची एवरी मिनिट बाय मिनिट इंफॉर्मेशन तो सेठी जाय कि हम इंटरवेंशन कर परिबा जतले हम जे पर्यंत हम न जानि परिबा कि पटिया रे गोटे जगह रे कंटीन्यूअसली एयर पोल्यूशन टा रेड है कि अछि बा एक्यूआई इज ब्रीचिंग 400 आपण केबे भी गोटे सिटी लेवल होलिस्टिक व्यू रे आपण से इंटरवेंशन नै परिबेनी आपण को जोन बाय जोन मॉनिटरिंग करबा को पड़िबो आ सेथि पय फर्स्ट होचे आपण गोटे इंफ्रास्ट्रक्चर बनेबा को पड़िबो फर्स्ट इंफ्रास्ट्रक्चर देन इंटरवेंशन जेमति मैडम कहले गोटे प्लांटेशन करबा बा फर्दर होची कि आपण लोक को बाध्य करि परिबेन जेमति भुवनेश्वर लोकर इंटेंशन होची कि मो गोटे गाड़ी किनिबी ओके दैट इज अ पर्सनल चॉइस आपण लोक को केबे भी अवेयर करिवे सेतबेले जेतबेले आपण ता पय गोटे एडिक्वेट फैसिलिटीज रखिबे जदि आपण ग्रीन व्हीकल बनेबे बा इंसेंटिवाइज करेबे कि आपण गाड़ी किनंतुनी विल गिव यू ए सब्सिडी फॉर पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन तेबे जाय कि मो होता आपण को ऊपर ट्रस्ट करिवे दैट इज हैपनिंग इन फ्रांस जदि एक्यूआई इज ब्रीचिंग सम लेवल से दिन पब्लिक ट्रांसपोर्ट फ्री हो जाउची यू कैन नॉट आस्क मनी कि लोक पैसा भी दे कि जिबे आ दे विल बी माने सचेतन भी से माने हेबे सेटा डुअलिटी गोटे माने बा डबल स्टैंडर्ड आपण कहबे सेटा केबे आपण एक्सपेक्ट करिवेनी सो जोटा बेसिक प्रॉब्लम होची हमर भुवनेश्वर बा ओडिसा रो आम पाखरे इंफ्रास्ट्रक्चर नाही एक्यूआई माइक्रो लेवल ले मेजरमेंट करिया पई निहाती भाव रे एक्यूआई माइक्रो लेवल ले मेजरमेंट करिबा पई हम पाखरे इंफ्रास्ट्रक्चर अभाव रोची तथापि आम गोटे कथा कहि परिबा कि जेतबेले वायु प्रदूषण मान बढ़ुची यार इंपैक्ट सीधा सड़क छोट छोट शिशु पड़ुची जो माने वयस्क व्यक्ति रोचंती सेमानक ऊपर पड़ुची जो माने प्रेग्नेंट लेडी गर्भवती महिला मनी रोचंती सेमानक ऊपर मध्ये पड़ुचंती हम सहित डॉक्टर संजीव कर मध्ये जोड़ी होचंती डॉक्टर कर आपनको स्वागत करूची वर्तमान समय आप देखु कि थंडा काश रोची कमिबार ना धरु नहीं प्रत्येक व्यक्ति घरे थंडा काश और कमुनी सहित एलर्जी देखा मिली स्किन एलर्जी ये सब क्षेत्र में रोगी समस्या बढ़ुची जो मैंने आस्थमा पेशेंट रोचंती से श्वासक्रिया कष्ट अनुभव करुँच मिनिमम कौन करिबार आवश्यकता रोची जदि आम घर बाहर को बाहरुछे धन्यवाद मैडम आपनकर क्वेश्चन बहुत भल अच्छी जनरली आम जदि एयर पॉल्यूशन पे देखा एयर पॉल्यूशन केवल गोटे ऑर्गन को एफेक्ट करूनी यह बॉडी मल्टीपल ऑर्गन को एफेक्ट करुच्ची इवन इफ आप देखिए मुंडू तल जाए गोड़ जाए सब एफेक्ट होची जमीक आम देखा वयस्क क्षेत्र में आप देखिए विभिन्न प्रकार स्नायुगत समस्या पार्किंसन होची डेमेंशिया होची विभिन्न स्ट्रोक होची तापर आपन जदि आम लंग्स डिजीज कहले आप जपड़ी कहले माने श्वास होची जिमते सीओपीडी ब्रोंकियल विभिन्न निमोनिया ब्रोंकाइटिस ये सब मल्टीपल प्रॉब्लम श्वास होची तेबे हार्ट प्रॉब्लम कार्डियोवास्कुलर डिजीज बेले होची सेकेंड थिंग होची आपन जतबे आपन पेट को आछंती डायबिटीज होची किडनी के इफेक्ट होची आ गर्भवती महिला मानकर प्यूटम बाथ होची वेट लॉस होची लो बाथ वेट बेबी होती स्किन एलर्जी होची आखिर एलर्जी होची ये जो मल्टीपल कंडीशंस आप डेभलप होची बाय एयर पॉल्यूशन द्वारा तेबे आम देखा आम बाहर को बाहर कौन प्रिवेंशन करें तेबे दुई प्रकार प्रिवेंशन अच्छी गोटे अच्छी इंडोर आपन जब रोचंती इंडोर आपन जति पॉल्यूशन होची ताकू किंदा कमे पारिबे जेबळे आपन इंडोर आपन देखिबे दी घरे कोन चुली जळुची किमा धुआं होची कि स्मोकिंग करचंती ताकू आपन
जमी आप स्मोकिंग बंद करने पड़ो, एयर फिल्टर लगे पड़ो, भेंटिलेसन करने पड़ो, आपंकर ओपन जो अच्छी विंडो अच्छी ताको जिनटा ओपन करने पड़ो, आ सरफेस सब क्लीन करने पड़ो। तेज आप बाहर को बाहर जो आटमोस्फियर जो एयर पोल्यूशन अच्छी ताको तो आप अटकई पारे, ताकू एते मेसिव जिनस अच्छी ताकने आप निश्चय मास्क यूज करने पड़ो। आउ जो मास्क आप जो मास्क आप निजर जो जाऊँगी निश्वास बाटे जो पार्टिकुलेट मटेरियल जाऊँगी लंग्स को ताको प्रिवेंट करें। मोस्टली आप जाना दरकार जो पॉल्यूटेड एरिया को आप एवॉइड करा दरकार अच्छी। आ जो मैंने एलर्जी अच्छी श्वास अच्छी से जगह काम करने को बंद करा दरकार अच्छी। आउ से जगह जीवा बंद करा दरकार अच्छी। आउ से प्रिवेंट करने आपन को मास्क यूज करा अच्छी। निहाती भाव में मास्क व्यवहार निहाती आवश्यक। ता सहित घरे एयर प्यूरिफायर मध्य आवश्यकता रोचे, कारण स्थिति वर्तमान समय एत मात्रा बिगिड़ी सारी। छोट छोट शिशु कथा कहतु, वयस्क व्यक्ति कथा कहतु, जो मैंने गर्भवती महिला रही से सब नियम को मानवा निहाती आवश्यक। ये संपर्कित आलोचना आम आगक जारी रही। केवल भुवनेश्वर नुहे ता सहित अनुगुल, बालेश्वर, तालचेर एपरी अनेक स्थान चित्र आसूची केमिति एयर क्वालिटी इंडेक्स अत्यंत खराब स्तर को चली जाइए। सरकार एथपाई चिंता करने पड़ो, किसी गोटे नियम आने पड़ो जहाद्वारा आगामी समय आगामी पीढ़ी हुए तो ठीक भाव में बंची पारे, ठीक भाव में निश्वास नहीं पारे। वो चोरी चुपके अचार खाने का मजा और माँ की वो खट्टी मीठी डांट, लगे जैसे कल की ही बात हो। प्राइम अचार पुरानी यादों को अपना बना दे।